क्या आपने कभी ये सोचा है फ्लाइट के अंदर की सीटें हमेशा ब्लू कलर या उससे मिलते जुलते कलर की ही क्यों होती हैं? नहीं ना। चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। वैसे दोस्तों देखने में ये क्वेश्चन बहुत ही छोटा है पर इसका मतलब बहुत ही गहरा है। जी हाँ, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बहुत सारे लोगों को फ्लाइट में जाने का एक फोबिया होता है, उन्हें डर लगता है और एंजाइटी भी होती है। इन दैट केस की ब्लू कलर आपको रिलैक्स करता है, आपके एंजाइटी को भी कम करता है और आपके डर को थोड़ा दूर करने की कोशिश करता है। सो इसके पीछे का एक साइकोलॉजिकल रीजन यही था। क्या आप इससे पहले